ऐसा बोलकर बिंदु चिड़िया, रिब्बू उल्लू और बंटी कबूतर चील के पास चले आए और सभी पक्षी मिलकर चील की जमकर धुलाई करने लगे। पक्षियों ने डोंगी चील की ऐसी पिटाई की कि उसकी हड्डी पसली एक कर दी। तो दोस्तों, इस कहानी से हमने क्या सीखा कि हमें कभी भी अंधविश्वास के चक्कर में नहीं पड़ना चाहिए। ऐसा अंधविश्वास कभी ना करें जो हमारे ऊपर ही हावी हो जाए।